चल मम्मी ठीक है, बाय, मिलता हूँ। हेलो दोस्तों, वेलकम बैक। फिर से स्वागत है आपका हमारे एक और नई वीडियो पे। तो फिर से कैंपिंग ट्रिप स्टार्ट, और अभी जो है कि 2-3 दिन रेस्ट पे था। और यहाँ पे ना उत्तराखंड पे स्पेशली कुमाऊँ पे मतलब कुछ त्यौहार का टाइम था, तो त्यौहार वगैरह मनाए। अगर आप लोग को वो ब्लॉग देखने तो प्योर पहाड़ी ब्लॉग पर आप लोग देख सकते हैं। फ़िलहाल मैं यहाँ से निकल रहा हूँ आपका कैंपिंग की तरफ। आज अन्नूदा भी हैं साथ में, तो निकलते हैं। मैं अभी अपने घर पे हूँ, अपने गाँव पे हूँ। यहाँ से निकलते हैं और आपको मिलते हैं सीधा। कहाँ मिलते हैं चलो देख लेंगे, काफ़ी टाइम के बाद गाड़ी। तो गाइस अभी मैं निकल चुका हूँ अपने गांव से, टेढ़े मेढ़े रास्तों से होते हुए पक्की सड़क पे आ ही चुका हूँ। यहाँ से निकल रहा हूँ मैं अभी फ़िलहाल लोहाघाट शहर की तरफ। तो दोस्तों हमें मिल चुके हैं अन्नूदा लोहाघाट मार्केट पे अभी हम लोग, और ये है मीना बाज़ार, मतलब लोहाघाट की आसपास की। लोग रुके हुए हैं गोलगप्पे टिकिया वगैरह की दुकान पे, और यहाँ पे थोड़ा सा ना खा के जाते हैं, क्योंकि हमारा आपको पता ही है कि बात करने में लग जाते हैं और रात के वही 1-2 बज जाते हैं क्या। तो अभी से भाई भूखे नहीं मरना है, तो आराम से बढ़िया से कुछ लपेट के चलते हैं। कैसा और सुनसान क्यों, कुछ बोलिए आप भी। बस भाई चलते हैं फटाफट, आज चलते हैं है ना। एक काम खोलते हैं दोनों भाई, नहीं तो मिल के। क्यों मिल के खोलते हैं। देखो क्या आ चुकी है भाई है, दिन में ये करेंगे, रात को कैंपिंग। वैसे तो मैं ठीक टाइम पे निकला था, लेकिन मेरे को लगता है कि रात हो जाएगी मेरे को। अगर टाइम से नहीं पहुँचे तो उस लोकेशन पे आना फिर बेकार है, क्योंकि बहुत गंदी रोड है और फिर वहाँ पे पहुँचना वैसे भी मुश्किल होगा। तो गाइस पानी की खोज फ़िलहाल कह सकता हूँ कि कंप्लीट हो चुकी है, क्योंकि यहाँ पे ना हैंडपम्प मिल गया है। तो इस हैंडपम्प का पानी भी थोड़ा वाइट है, मतलब रेड नहीं है, बढ़िया है। नहीं रेड नहीं है यार। अच्छा वो तो वो पॉलीथीन ही रेड है, पॉलीथीन ही रेड है। हो गया। तो यार एक बहुत ना बड़ी वाली गड़बड़ हो गई है, कुछ तो गड़बड़ है दया वाली। और वो गड़बड़ ये है कि मैं भाई इसी पे आ गया हूँ शर्ट पे ही। अगर बाई चांस रात को होगा ठंडा तो क्या होगा क्या हो जाएगा अन्नूदा? एक और बात दोबारा बोलो जरा। ये तो जाएगा भाई। ऊपर को यार बहुत ही ज़्यादा गंदी रोड है। अब मेरे ख्याल से अब मैं एक हाथ से तो नहीं चला पाऊँगा, क्योंकि गिरूँगा यार। खाली वैसे एक मेरे पाँव में मोच आ रखी है। सेफ आवर फॉरेस्ट, इट्स अ रिक्वेस्ट। पॉलीथीन से, कूड़े से और पेड़ों को काटने से हमें अपने फॉरेस्ट को बचाना है। तो गाइस फाइनली पहुंच चुके हैं लोकेशन पे, और आते आते देखो मेरे को पता ही था रात होगी करके, तो रात हो ही गई है। ये लोकेशन काफ़ी ज़्यादा मतलब सेंटर ऑफ जंगल है, ठीक है। और यहाँ पे रोड ख़त्म हो जाती है, यहाँ पे कोई भी घर नहीं है, उसके बावजूद भी यहाँ पे रोड बन रखी है। डोंट नो किस लिए क्यों। तो पहले टेंट पिच कर लेते हैं, थोड़ा सेफ्टी का इंतजाम हो जाएगा, उसके बाद लकड़ी वगैरह ढूंढ लेंगे। तो दोस्तों पीछे साइड बिजली चमक दी है यार, शायद से ना बारिश भी आ सकती है। अभी एकदम पीसफुल प्लेस है।
अनुरा आओ यार, फटाफट से टेंट पिच करो, मेरे को तो हो गया है जा रहा। कपड़े क्यों नहीं लाए थे, नंगे क्यों आए? से एक गलती कर दी यार मैंने, हल्के में ले लिया। अब विंटर का सीजन आ गया समझो, ये सब बना दी है। तो गैस मैं ना अभी आप लोग को लोकेशन दिखाता हूँ। तो एकदम ये रोड है, ठीक है, रोड का लास्ट सिरा है और यहाँ से नीचे साइड को देखेंगे ना तो कुछ इस तरीके का है। देखो यहाँ को भी खाई है, इस तरफ को भी खाई नहीं कहेंगे, मतलब जंगल है फुल। सुबह के टाइम पे बढ़िया व्यू आएगा। एक साथ आ जाएगा। और गाइस वो देखो रेड रेड दिख रहा है, वो है चंदा मामा दूर के, जो कि आज हो रखे हैं पूरी तरीके से लाल। यार क्या अच्छे रुक रुक के आ रही है बिल्कुल। अभी 2 बार सुनी मैंने इधर से, पता नहीं अजीब सी शायद जंगल ही है, आवाज आएगी कोई। मायावती का जंगल है। वाव गाइस, काफी टाइम के बाद ना इस तरीके का मेरे को प्लेन सरफेस दिख रहा है, एकदम प्लेन। पता है रोड की वजह से, वरना तो यार उबड़ खबड़ में ही सोई है आज तक। वाव सो नाइस। अब आग की जुगाड़ करते हैं, फटाफट करेंगे, क्यों टाइम वेस्ट करना। ऐसे आलसी आलस नहीं यार, लाओ यार, मैं तुम एक काम करो ना। कैंपिंग चीज ऐसी है क्या? अरे यार कैंपिंग में भाई बढ़िया, उसी में मजे हैं यार। आराम करो और आराम से मस्त तारे देखो, ये देखो वो देखो। लाओ वो दो यार, शॉपिंग वॉपिंग करते हैं। मेरे को मेरे हाथ खुईली हो रही है। लाओ जल्दी लाओ, तुम बाहर साइड आग जलाओ। तभी आग कौन बालेगा? आग तुम बालोगे। ओह माय गॉड, ककड़ी गाइस, मन कर रहा है ऐसे खा लो। तो इधर ही पे बना रहे हो चूल्हा? हाँ, तो कहाँ पे कह रहे हो? हाँ चलो ठीक है। क्यों? लो काम करो, बंदे ठेका नहीं। किलो नहीं दोगे तुम, मतलब मैं भाई बाहर तो इतना ठंडा हो रहा है ना। अभी है ही ना, भयंकर आ रही है, कब से सुन रहा हूँ मैं तो। अनुदा यार बाहर साइड बैठ रखे हैं, उनको आवाजें सुनाई दे रही है, मुझे तो कुछ नहीं आ रही आवाज फिलहाल। एक बार तो सुनी तुमने अभी सुनी। हाँ मतलब आदमी की ऐसी आवाज दिख रही है तो वही तो समझ नहीं आ रहा क्या है। अरे नीचे साइड गांव है भाई, हवा चली है। गांव तो मकान तो नीचे है, तो आवाज वहां से गूंज सकती है ना, हवा के साथ भी तो बह सकती है आवाज। ये नहीं तो तुम बाहर आके सुनो ना।
यहाँ से आ रही है। क्यों आ रही है? तुम टेंट के अंदर हो। अब जो भी आए फिर देखा जाएगा। तो गाइस अभी ना इस सीजन की ये पहली विंटर कैंपिंग है भाई। अंदर साइड ऐसा मन कर रहा है कि स्लीपिंग बैग ओढ़ के बैठ जाऊं, कुछ भी काम जो कर रहा हूँ, क्योंकि बहुत तेज हवा चली पड़ी है यार सही में। और मैंने गलती कर दी, ये पहनी है। अनुदा मेरे लिए कुछ लाए हैं, हालांकि वो दे नहीं रहे हैं। दिया है भाई, पहले रख दिया भाई इनने छुपा के अंदर। देखो ऐसे आदमी है यार ये। अगले बंदे को देखो, यहाँ पर हेलमेट पहन लिया गया है, इतना ज्यादा ठंडा हो रहा है। इतना रहा, हवा देख रहे हो? अरे मेरे को अंदर ठंडा हो रहा है, तुम्हें बाहर क्या नहीं हो रहा होगा। आग जल जाती ना भाई, इसमें पता नहीं खाना बनेगा नहीं, आग जलेगी नहीं जलेगी, वही तो समझ नहीं आ रहा। तो गैस टमाटर सस्ते हो गए सुनने में आ रहा है। हमारे यहाँ तो 60 रुपए किलो हो रखे हैं। आपके यहाँ क्या रेट हो रखा है बताना जरूर। हाँ गुरु, वाह यार, यहाँ पे बिल्कुल हवा नहीं है, एक भी हवा नहीं है ना। दीवार के पास में। हाँ। चलो वहीं लगाते हैं फिर चूल्हा। बाहर साइड आग वैसे तो जला नहीं सकते, तो दीवार की तरफ पे ना विंडी है, कम विंड है मतलब है ना, तो वहां पे कुक करेंगे अपना। तो जाड़ा तो बहुत खतरनाक हो रहा है भाई, ठंडा है। क्यों थे कि यार पूरे हमने सोचा नहीं था कि इतना ठंडा होगा। गाइस मतलब अपना ना आग लगी गई भाई, जैसे तैसे जुगाड़ करके। और बाकी का एक दो प्लेट मेरे पास ऐसी थी है पड़ी हुई, कागज वाली, तो इनको लगाया, बस अपना काम बन गया। वरना इस हवा पे भाई आग जलाना बहुत मुश्किल काम था, हालत खराब हो जाती। धुआं। तो गाइस आज ना कढ़ाई पे बनेगा भाई, कढ़ाई चिकन, लटपट वाला खाने का मन है भाई। 2 दिन पहले ही पूर्णिमा खत्म हो रखी है, तो चंद्रमा ना एकदम पूरे क्लियर आ रखे एकदम, मतलब जिसकी वजह से बहुत बढ़िया तरीके से एकदम उजाला ऑटोमेटिक हो रखा है आसपास। और तैयारी करते हैं अपने बढ़िया तरीके से चिकन बनाने की। भाई यार तो लटपट वाला बनाना है, लेकिन खाने का मन वही है। साथ में टेंट के अंदर रख देते हैं हम लोग चावल बनाने को, जिससे कि एक साथ बन जाए सब कुछ गर्मा गर्म मामला। कोई बात नहीं, मजा आ गया तुम्हें ना। यही तो मजा है, जिंदगी का असली मजा इसी में है। भाई प्याज तो बिल्कुल गल गया है, गल। इसका जो कलर आ रखा है ना भाई साहब, मजा आ गया। और इस पे पड़ जाएगा टमाटर अपने।
मिर्ची, हल्दी और ये पड़ जाएगा भाई गरम मसाला और सा कुटी हुई धनिया। वाव, आजा भाई आजा आजा। तो पड़ी ना चीज तो ये रखना जरूरी है। सही बताऊँ वो पलटी गई, पलट गई, पलट गई। वैसे ना इस सो बन को नहीं जसो आयल देख रहे हो, बस ये टेस्ट आ जाएगा, फुल टेस्ट ले आएगा। ये मजा आना खान में। अंदर के जो पीस है ना, हाँ। वो आलू की तरह पक जाए तब मजा बस तभी मजा आएगा। थोड़ा पानी डालना पड़ेगा। हाँ, अभी एक काम करते हैं यार, इस आग को ना थोड़ी सी जला देते हैं और अंदर साइड चलते हैं क्योंकि आग भी बुझ गई है। और बढ़िया से अपना डिनर करते हैं। रेडी हो चुका है गाइस, ठीक है। एक्साइटेड हो खाने के लिए, भूख भी लगी है। चलो तो गाइस बढ़िया से अभी हाँ नुदा यहाँ देखो एकदम हवा नहीं चले, कितना गर्म हो रखा है ना। बढ़िया। मैं किस तरफ बैठूंगा? आप उस तरफ बैठोगे, नहीं इसको नीचे रखते हैं। अच्छा ठीक है, ओके। लेटे इस पे लगा देते हैं दोनों भाई की बढ़िया से ना। हाँ, गाइस करंट के अंदर तो बहुत बढ़िया हो रखा है। सुकून है भाई। वाओ, चिकन यार क्या बना है, लटपटा चिकन। इससे पहले कि ठंडा हो जाए परोस लेते हैं। बिल्कुल। इस ना कुनो। और ये रहे भाई अपने चावल। वाओ, जीरा राइस बना रखा था अभी हमने, तो ये हो गया। ठीक है, चावल वैसे अभी ठंडे हो गए ना थोड़े से। हाँ, चावल को तो टाइम हो गया फिर बने हुए। हमें वही टाइम लग गया थोड़ा सा, बाकी ले लेंगे कैसा। बिल्कुल। चलो गाइस, थोड़ा सा ग्रेवी। ये वाओ, पानी शुरू। हाँ हाँ चलो, पानी बाद में। पानी का है कहाँ वैसे? तो गाइस अब रुका नहीं जा रहा यार, ये देखो गर्मा गर्म मस्त मजेदार लटपटा चिकन। बस मजा आएगा। भाई मैं तो शुरू कर रहा हूँ। चेक करो भाई कैसा बनाया करके, बिल्कुल। वाह यार, कैसा हुआ? जबरदस्त, बढ़िया। तुम भी खा के देखो ना। बिल्कुल, पहले थोड़ा चावल में मिला देता हूँ ना ग्रेवी। जो ग्रेवी बनी है ना भाई साहब, असली तारीफ तो ग्रेवी की होती है। दिल खुश हो गया सच में भाई, मजा आ गया यार। मतलब जितना दिखने में खूबसूरत है ना, उससे कई ज्यादा गुना खाने में टेस्टी है। आग में, लोहे की कढ़ाई में चीजें सूप। एक काम करते ना ब्रो, बाहर से मस्त आग जली है, बैठते हैं आराम से, गाने लगाते हैं और खाते हैं और खाना खाते हैं। ओके। बस अभी बढ़िया से साउंड, मतलब हमने सॉन्ग चला रखे हैं साथ में, दोनों भाई बढ़िया से मिलके चिकन। गरम निकालो और खाओ। सच में यार, उन गानों के साथ इतना लजीज खाना मिल जाए और ऐसी शाम मिल जाए ना भाई साहब, तारों भरी और फुल मून लाइट। वाह।
और ऐसी सर्दी साथ ही साथ। और आग हो। तो दोस्तों खा पी के बढ़िया से आग वाग सेकने के बाद अब हम लोग टोल होने के लिए आ गए हैं बढ़िया से। क्यों भाई साहब, मेरी तो हालत खराब हो जाती। सबसे पहले थैंक यू अनुदा को। अनुदा ने मेरे को ये दे रखा है, देखो अंदर शायद पहनने के लिए। हाँ, इससे थोड़ा राहत है। सोई फिर आराम से बढ़िया से बातें करते हैं। वही वाले गाने लगाओ दोबारा से। सर कहाँ को लगाएं? सर यही लगाते हैं, यहाँ से वो सीधे सामने वाला नज़ारा भी दिखेगा। ऐ नलिया आ गया है ये खा पी के सोने का, स्लीपिंग बैग में घुसने का जो मजा है भाई साहब। अभी जब ये धीरे धीरे करके गर्म होगा ना, मजा आ जाता है यार सच में। और भाई आज की कैंपिंग तो यार मतलब एक तो ना बहुत टाइम के बाद अनुदा और मैं साथ में कैंपिंग कर रहे हैं, ग्रुप कैंपिंग। वरना तो यार सोलो ऐसे वैसे ही चला था काफी टाइम से। तो मजा आ गया यार, वाइब्स आ गई आज कैंपिंग की, है ना। बस गुड नाइट गाइस, गुड नाइट गुड नाइट। मिलते हैं मॉर्निंग पे, ठीक है। गुड नाइट। कमर तिरछे भी आराम मिल रहा है। आराम मिलना यार, कति आराम मिलना। तो दोस्तों गुड मॉर्निंग और एक और नई सुबह है। और कल रात भाई बहुत अच्छी नींद आई। पीछे साइड अपना टेंट लगा हुआ है और आसपास की वादियाँ आप लोग देख सकते हैं। ये देखिए मेरे चारों तरफ जंगल ही जंगल। देखो इस सड़क से हम लोग आ रखे थे, सीधा सीधा हमने इधर ही पे टेंट लगा दिया था। और ऊपर साइड को पूरा जंगल, सभी जगह जंगल ही जंगल है मतलब ओवरऑल। अभी बढ़िया से सुबह सुबह फ्रेश होकर के अभी हाथ मुंह धोया जा रहा है। और रात काफ़ी अच्छी गई भाई, नींद काफ़ी बढ़िया आई। वाह यार। और ना अभी लगभग सुबह के 8:30 बज रहे हैं। शुक्र है कि धुंध टाइप की लगी हुई है जिसकी वजह से ज़्यादा धूप नहीं पहुंच रही है, वरना तो भाई रहने लायक नहीं होता अभी धूप से। इस तरफ देखिए। हेलो सर, इनकी भाई एडिटिंग यहीं से अभी से ही चालू होगी है। क्या कहना चाहेंगे आप? बहुत बढ़िया, बस यहाँ पे थोड़ा घाम लग रहा है। बस यार धूप ना आए, बस टाइम से हमारा टेंट पैक हो जाए। वरना धूप आ जाएगी तो भाई बहुत मुश्किल हो जाएगी, ठीक है। तो फटाफट से टेंट पैक करते हैं दोस्तों। अभी यहाँ से जाने का समय हो चुका है और बढ़िया रहा भाई कैंपिंग एक्सपीरियंस। भाई मज़ा आया, क्यों अल्टीमेट। तो होप करता हूँ कि आप लोगों को भी कुछ फील हुआ होगा ज़रूर से, है ना। तो मेरी कोशिश यही रहती है कि अपनी कैंपिंग के थ्रू ना आप लोग को भी फील हो। काफ़ी सारे कमेंट्स भी आते हैं कि भाई आप कैंपिंग करते हो तो हमें लगता है कि हम खुद कैंपिंग कर रहे हैं। तो यही सबसे ज़्यादा अच्छा लगता है। तो गाइस बस ऐसे ही सपोर्ट करें हम लोग को। हमारे भाई भी हैं उत्तराखंडी वंडरर, इनको भी सब्सक्राइब कीजिए और इनको भी सपोर्ट कीजिए, अपना प्यार बरसाइए यार, है ना। तो चलो गाइस अभी यहाँ से निकलते हैं यार, ये धूप भी फिर से स्टार्ट हो गई है तो पानी की भी प्यास लगी है। हमको एडिट करके वीडियो भी देनी है भाई, ठीक है। निकले बिल्कुल ठीक है। फिर चलो, होप आपको अच्छा लगा वीडियो। लाइक शेयर सब्सक्राइब, पाका मिलते हैं आपको नई वीडियो पे। तब तक ले टेक केयर, टिल देन बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम। चले।